like to welcome, first of all, Hardik Singh, the vice captain of the Indian hockey team, the FIH player of the year, Olympic bronze medalist. And at 25, he's not just one of the senior most players in the team, but the man on whom a lot of hopes rest if we have to win another medal in Paris. Welcome, Hardik. And we have Sift with us, Sift Kaur Samra. Sift is the world record holder in the finals in the 50-meter 3P. Sift is the Asian Games gold medalist and the Asian Games record holder. Sift is also the Asian record holder. And I'm sure we all hope that she, in 5 months' time, she will also be an Olympic gold medalist. That's what we are all hoping for. Welcome, both of you. If I can just start off with, you know, basically Asian Games, ek bahut high point tha for both of you. Aapne, you got the Olympic quota confirmed at the Asian Games with the gold. You set all these records at the Asian Games. So if I can just ask you to briefly tell us how it's been from then to now in the last 4-5 months, professionally, personally, in terms of training, in terms of your performances and competitions. Just tell us briefly about the last 4-5 months and then we can take on from that. So I think Asian Games has changed my life, and not thinking about the world record, so I was not knowing that it's a world record. Media told me that it's a world record. So I think after that, yeah, we have to focus more on the sports, but it was really good. I think कि जब हम हॉकी में एशियन गेम्स के बारे में बोलते हैं हमारा मेन टारगेट यही होता है कि ओलंपिक क्वालिफायर्स एंड वी जस्ट थिंक अबाउट गोल्ड मेडल. और कई बार जो हमारी लोग होते हैं वो बोलते हैं कि एशियन गेम्स हॉकी के लिए बहुत इजी होता है, बट आई गेस उनको याद नहीं है कि जब से एशियन गेम्स स्टार्ट हुई है इंडियन हॉकी ने बस अभी तक 4 गोल्ड मेडल जीते हैं. तो एक काफ़ी हमारे लिए भी एक बहुत ज़्यादा हैक्टिक टूर्नामेंट होता है, बट हमारा मेन टारगेट यही होता है कि गोल्ड मेडल हम लेकर आए और ओलंपिक के लिए हम डायरेक्ट क्वालिफाई करें. उसके बाद जब वो हो जाता है तो कितना प्रेशर निकल जाता है, बिकॉज यू द रेस्ट ऑफ द टाइम दैट यू हैव यू कैन एक्चुअली फोकस ऑन प्रिपेयरिंग फॉर द ओलंपिक्स एंड नॉट क्वालिफाइंग. सो इज दैट अ रिलीफ व्हेन यू गेट दैट मेडल एंड दैट प्रेशर आउट ऑफ द वे? फॉर श्योर मैम, होता ही है मैम, बिकॉज हमारा ये होता है कि ज़्यादातर कि हमारे को ज़्यादा टाइम का एडवांटेज होता है, तो जो बाकी की यूरोप टीम है या कोई भी ऑस्ट्रेलिया, उनको ओलंपिक क्वालिफायर्स के लिए जाना पड़ता है, हमारे को इसका थोड़ा सा एडवांटेज होता है. बट स्टिल हमारा मेन टारगेट यही होता है कि ओलंपिक है, और जैसे के सर ने बोला कि ओलंपिक हर एक 4 साल बाद नहीं आती, लाइक फॉर आर टीम इट्स एवरी डे. थैंक यू. इफ यू जस्ट मूव ऑन नाउ टू the actual Paris thing and your individual sports. Sift, you've called yourself an accidental shooter. It was never your target, jaise logon ka hota hai bachpan se khelne ka, wo aapka nahi tha. You cleared your entrance exam medical ka, you took admission and then you decided that you want to be a shooter. Now, of course, we all think that it was the right decision. We are glad that you made that decision. But in hindsight, 3 years back, 4 years back, when you actually took that decision, we all know how studies matter in India, and being a doctor, clearing the medical exam, it's not easy. How difficult or easy was it for you to take that decision back then? Now it sounds easier, but how was it back then? It was not easy. It was really, really difficult. But now it feels like ki ठीक है डिसीजन ले लिया, एंड इसलिए हुआ क्योंकि माय स्पोर्ट इज़ गोइंग गुड एंड आई एम अचीविंग समथिंग. एंड नाउ इफ आई सी बैक देन इट वाज रियली डिफ़िकल्ट, बिकॉज व्हेन आई जस्ट केम कि ठीक है मुझे छोड़नी है कि नीट क्लियर हो गया, देन आई प्लेड माय नेशनल्स जो आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट नेशनल्स, एंड दैट चेंज्ड एवरीथिंग. एंड दैट ऑल्सो चेंज्ड कि ओके if we are playing without any tension or something, you will perform good. And I think tab se fir wo hua.
And how, what was the kind of pressure that you were under? I'm sure your parents would have supported, but we know it's not, it's never just the parents in India. Aapke aas pas itne sare log hote hain, family, friends, relatives. Was there any pressure? Were there any questions being raised ke medical chhod ke shooting mein ja rahi hai, future mein kya hoga? Because we just heard Ranjit Basaj say that sports is a career now. But then again, shooting is not exactly the kind of mass sport that everyone plays. So, us hisab se kabhi wo pressure tha family ka, friends ka, ye sawal kabhi pucha gaya aapse? Definitely, but I think parents ne sport kiya to baakiyon ka to fir kyun hi sochna hai. And mujhe bola gaya, but I think wo unhone sambhal liya to mere tak itni baat nahi pahunchi. So they were look like ki theek hai, chal rahi hai, and they were the one who took the decision ki bhi okay, we will drop it off. So, Hardik, आपका तो बिल्कुल contrasting है. आप जिस family से आते हैं, आपकी family में across sports champions हैं, generations से आप sports में ही हैं. तो for you there was no escaping sports. अगर आप नहीं आते, तो शायद ज़्यादा surprising होता. तो but it wasn't easy for you जब आपने HIL से शुरू किया था. You're still 25, but it looks like it's a long, it's been a very long journey for you from a ball boy at the HIL to the vice captain and now the FIH player of the year. Aapke liye, was it always given ki you will play hockey or get into sports, or was there ever a time that you thought ke nahi sports ke alawa kuch aur karna hai? Ma'am, thanks to my parents ki mere ghar mein aisa nahi tha ki hockey khelna hai. But jab aapka sara बट जब आपकी सारी बैकग्राउंड सारी हॉकी की है तो आपको इंटरेस्ट आ ही जाता है. और उसके बाद हॉकी के बाद मेरे कोई ऑप्शन भी नहीं थी, देयर वाज नो ऑप्शन फॉर मी, मेरे लिए हॉकी ही थी. और जैसे जैसे मैं खेलता रहा एंड आई हैव टू फोकस ऑन प्रेजेंट, दैट्स द मेन थिंग. और इसी के साथ मेरी जो हॉस्टल लाइफ की जर्नी थी, बाद में एच एल में मैं बॉल बॉय था और उसके बाद जूनियर टीम में मेरी सिलेक्शन हुई. तो इट गोज ऑन ऑन ऑन. थोड़ा सा वो बॉल बॉय से वाइस कैप्टन और प्लेयर ऑफ द ईयर का जर्नी के बारे में थोड़ा सा हमको बताएंगे. मुझे थोड़ा आइडिया है, बट आई एम श्योर एवरी वन हियर वॉन्ट्स टू नो, क्योंकि बहुत आसान लगता है ये जर्नी बाहर से, बट इट्स नॉट दैट ईजी. लोगों को लगता है अगर फैमिली बैकग्राउंड है तो ईजिली कुछ भी हो सकता है गेम में आगे, दे टेक इट फॉर ग्रांटेड. बट हाउ डिफिकल्ट वॉज इट फॉर यू टू गो फ्रॉम दैट टू द प्रेजेंट? मैम, आई थिंक कि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस आपके साथ फिर हो जाती है जब आप हॉकी फैमिली के साथ, हॉकी फैमिली का आपका बैकग्राउंड होता है. और उसके बाद बट थैंक्स टू माय पेरेंट्स की वही कि उन्होंने मेरे पास भी कोई ऐसी बातें आने नहीं दी और मेरा मेन फोकस हॉकी पे रहा. और हॉस्टल में जैसे हमारा जो भी स्केड्यूल होता था हमने उसी के ऊपर फोकस किया. दैन 2015 में मैं बॉल बॉय था और यहाँ पर जो मोहाली का स्टेडियम है वहाँ पर मेरी ड्यूटी थी बॉल बॉय की. आप बोल सकते हो कि जिनके साथ में बॉल बॉय था, तो एक वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा एक अच्छा मोमेंट था. और उसके बाद 2018 में मेरा टीम में नाम आया. एंड देन हॉकी एक ऐसी गेम है कि जहाँ पर इंडिविजुअल नाम का कोई वर्ड नहीं है, कि इट्स ऑल अबाउट टीम वर्क. और जब आप टीम गेम खेलते हो यू हैव टू पुट योर टीम फर्स्ट. एंड देन अगर कई सिचुएशन ऐसी आती है कि जहाँ पर यू हैव टू सेक्रीफाइस योर सेल्फ, यू हैव टू डू इट, तो वही मेरे माइंड में होता है हमेशा. आई होप के ये टीम और आगे जाए. और जैसा आपने कहा, वी हैव सीन द इंडियन हॉकी टीम चेंज अ लॉट एंड इट विल कीप चेंजिंग एंड कीप गेटिंग बेटर होपफुली. सिर्फ यू आर इन एन इंडिविजुअल स्पोर्ट, इट्स अ कम्प्लीटली डिफरेंट थिंग. इफ हार्दिक इन अ टीम स्पोर्ट वेयर ही कैन नेवर थिंक अबाउट हिमसेल्फ, यू आर इन अ स्पोर्ट वेर यू हैव टू ब्लॉक आउट एवरी वन एल्स एक्सेप्ट योर सेल्फ. तो आपने जब मेरी आपसे एशियन गेम्स में भी बात हुई थी, आपने कहा था कि यू think but you still don't think when you're there. You think about the technique, the process, your own shooting, but up scores ya competition ya final target ke bare mein nahi sochte hain. As a shooter, ek from the mental point of view, how easy or difficult is it? What goes through your mind when you're there on the firing lane, when you have to block everything out and yet be in that moment and be aware of everything else? To wo balance banana kitna easy or difficult hota hai jab aap actual competition mein hote hain udhar? Wo sab ka jaise personally alag alag hota hai. For me it's like ki
अगर मेरे थॉट्स आ रहे हैं सो आई अलाउ देम, बट एट द साइड आई हैव टू थिंक कि ठीक है मैं मैच कर रही हूँ और मुझे उस पर फोकस करना है जो मैंने ट्रेन किया है. एंड बहुत बार होता है कि यू आर थिंकिंग कि शॉट बाहर ना चला जाए बाहर ना चला जाए, बट देन हेयर वेन कम्स कि भी आपका मेंटली कितना स्ट्रांग हो आप, और आपको फिर वापस अपने उस पॉइंट पे आना पड़ता है कि नहीं ओके यू आर गोइंग समवेयर आउट कम बैक टू द शूटिंग. तो होता है बहुत बार होता है कि हम करते करते इतने फ्लो में चले जाते हैं कि हमें पता ही नहीं चलता कि हम क्या सोच रहे हैं. तो उस पर हम फोकस और कर रहे हैं कि रेदर देन दैट 60 शॉट मैच आप हर में उसी जगह पे फोकस रहो. एंड इट्स लिटिल डिफिकल्ट बट ट्राइंग. आई एम श्योर इट साउंड्स वेरी इजी द वे यू सेड, बट जब आप वहाँ होते हो आई एम श्योर इट्स नॉट दैट इजी टू ब्रिंग दैट बैलेंस. साउंड्स इजी टू से इट बट आई एम श्योर इट्स वेरी डिफिकल्ट टू एक्चुअली डू दैट. Hardik, you again, I mean, I'm glad that we have two completely contrasting people here. You are in a sport, especially modern hockey, ki agar hum baat karein, jis speed pe kheli jati hai, jis pace aur intensity ke saath kheli jati hai, aur aapka jo role hai, aapka koi fixed role nahi hai. Matlab, agar main kahun ki ek attacking, defending, midfielder, jo left, right, aage, piche, sab jagah khelta hai, you have to be aware of your role, your position, your teammates' position in that moment, aapke opponents jo 11 log hain 10 log outfield pe un sab ki positions unke unka kis tarah se chal raha hai jo form hai aapko har cheez ke bare mein instantly aware rehna padta hai. To ye sari cheeze manage karna kitna easy hota hai? Physically to hota hai but to be in that moment mentally and be aware of everything and still start thinking of, you know, ki gaps nikalna hai, getting creative goal banane ke liye, create karne ke liye, wo moments joondna ki aap kis tarah se, you know, chances bana sakte hain. Ye sari cheezein kitni difficult hoti hain us waqt field pe? Ma'am, I guess it's all about game intelligence. Ki jaise jaise aap khelte rehte ho, aapke paas itna experience aa jata hai कि जब आप टॉप सिक्स टीम के साथ खेलते हो और एक कॉन्फिडेंस आपका चाहिए कि जो भी आपने ट्रेनिंग की है बस वो आपने एक और बार मैच में हारनी है, ये आपका एक कॉन्फिडेंस चाहिए. और जब से हमारे न्यू कोच आए हैं, फुलटन आए हैं, और उसके बाद जो हमारी टैक्टिकल हॉकी है वो बहुत ज़्यादा हो गई है अभी मॉडर्न हॉकी में. वी लाइक एनालाइज अगर टीम का कोई ड्रैगर है, कोई ड्रैग मारता है या कोई उनका अच्छा फॉरवर्ड है, वी लाइक एनालाइज हिम कि उसका क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, उसको हमने वीकनेस पॉइंट पे हमने उसको टैकल करना है, ऐसे होता है. और बाकी ये मॉडर्न हॉकी मैम इट्स कम्प्लीटली कि डिफरेंट है. अभी आप ये नहीं बोल सकते कि एक आदमी जाएगा तो वो गोल मार के आएगा. इट्स ऑल अबाउट टीम वर्क. और उसके बाद ये होता है कि इन अ टीम गेम सभी को 100% देना पड़ता है. अगर एक भी अपना 80% दे रहा है बट स्टिल हमारे को उसको भी अप्रिशिएट करके उसको 100% लेवल पे लेकर आना पड़ता है. बट कई बार मैच में होता नहीं होता है ऐसा, बट स्टिल वी आर लर्निंग, स्टिल वी आर डूइंग. एंड अगर मैं ये पूछूं कि इन टर्म्स ऑफ द ओलंपिक्स, बिकॉज दैट इज़ द मेन टॉपिक, द ओलंपिक गोल्ड विच इज़ द ड्रीम, यू have an Olympic medal. Not too many Indians can actually say that. You actually have an Olympic medal. And hockey mein Olympic medal hamesha se bahut special mana jata hai. Even when everyone else wins, all medals are very important. But a hockey medal is always considered special because of the legacy that we have. So once you qualified, agar main aap se ye poochun ki as a senior member of the team, is there pressure to get another medal? Because obviously expectations pichle medal ke baad Tokyo ke baad bahut high ho gayi hain. Is there pressure or do you think you have an advantage ki wo Olympic feeling kya hoti hai, wo Olympic village mein rehna aur wo competition, wo sari cheeze aap experience kar chuke hain, aap uske through ja chuke hain aur you have come out a champion with a medal. Is it a good thing or is it a bad thing? Is it an advantage or is it increased pressure? I think ki still we don't have a gold medal right now. Wohi hamari team ka main target hai. And ye jo aapne baat ki hai, it's all about ki aap kaun si positive baat aap apne saath le rahe ho, kaun si negative baat aap chhod rahe ho.
एंड वी हैव अ एडवांटेज बिकॉज इट वाज आवर फर्स्ट टाइम कि 40 इयर्स के बाद हमने सेमीफाइनल खेला और उसका जो एक सेमीफाइनल मैच का एक अलग ही प्रेशर होता है बट राइट नाउ वी नो कि कैसे उस मैच को हमने हैंडल करना है और उसके बाद हमने फाइनल खेलना है तो एक काफ़ी एडवांटेज है हमारे पास और ये भी है कि हमारे पास एक्सपीरियंस साइड भी है बिकॉज लास्ट टाइम ओलंपिक्स में वी हैव अ 9 डेब्यूट कि हम 9 लोग थे जिनका फर्स्ट ओलंपिक्स था और इस बार आई गेस कि 10 हम लाइक वी आर 10-11 प्लेयर्स कि जिन्होंने पहले ओलंपिक्स खेला है और सेमीफाइनल खेला है और हार्ड लाइन का मैच खेला है और पोडियम पे फिनिश किया है तो एक हमारे लिए एक एडवांटेज ही है और पब्लिक का प्रेशर कि ये ब्रॉन्ज आ गया तो अब इस बार अब सिल्वर आएगा या गोल्ड आएगा सीधा वो प्रेशर कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड रहता है आपके या एज अ प्लेयर यू लर्न टू लीव थिंग्स इन द पास्ट एंड देन मूव ऑन इज देयर प्रेशर एवर मैम वो तो मैम हो गई होगा मैम इट्स इंडिया मैम है ना जब आप जीत जाते हो तो लोग बोलोगे हम आपके साथ हैं तो बट मैम ये मैंने अभी रिसेंटली सीखा है कि यू हैव टू लिव इन प्रेजेंट कि आपका जो भी प्रोसेस है आपको उसी के ऊपर ध्यान देना चाहिए कि इट्स ऑल अबाउट योर ट्रेनिंग इट्स ऑल अबाउट योर डाइट इट्स ऑल अबाउट योर रिकवरी स्लीप आप उसी के ऊपर ध्यान दो एंड देन इट विल लीड यू टू द ओलंपिक गोल्ड ये इंडिया है आई कांट रियली से एनीथिंग मोर देन दैट बट सिर्फ फॉर यू यू हैव अ पेरिस ओलंपिक्स कोटा बट देन अगेन टेक्निकली द कोटा बिलोंग्स टू द कंट्री सो यू कांट अफोर्ड टू स्लिप अप एंड यू हैव टू ऑलवेज बी ऑन टॉप ऑफ योर गेम एंड इंडिया में इस वक्त जिस तरह से शूटिंग का पूरा ग्रुप है वेदर इट्स इन मैन और वुमेन इन एवरी फॉर्मैट इन एवरी डिसिप्लिन the competition is as high as a world level event recently aap khelo india mein aapka bronze aaya tha where ashi got the gold and you said ki aap apne technique pe thoda sa usko tweak karke work karne ki koshish kar but it's not just you or ashi whether it's shriyanka whether it's isha whether it's anjum isse pehle bol ke gayi hain पूरा का पूरा जो इस वक्त शूटिंग का ग्रुप है वो बहुत ही कॉम्पिटिटिव और बहुत क्लोज है तो ऐसे में व्हाट एग्जैक्टली इज द इक्वेशन बिटवीन यू व्हेन यू आर आउट देयर कॉम्पीटिंग वेदर इट्स द ट्रायल्स और वेदर इट्स द ट्रेनिंग कैंप्स और वेदर इट्स इंटरनेशनल कॉम्पिटिशंस हाउ डू यू पुश ईच अदर डू यू शेयर नोट्स विद ईच अदर आर यू कॉम्पिटिटिव आर यू राइवल्स आर यू फ्रेंड्स हाउ इज इट लाइक इन द ग्रुप We are friends and I think कि भी जितने भी हैं जब हम lane पे हैं then we are competitive but after that I think जो भी अच्छा करता है सभी आके उसको बहुत अच्छे से congratulate करते हैं किसी का ख़राब हुआ है सभी discuss करते हैं कि क्या हुआ था हम कैसे कर सकते हैं because at the end सबको यही है कि हम सारे इकट्ठे जाएँ it is an individual game but then also there is team spirit कि हम सारे इकट्ठे जाएं एंड सभी मेडल जीत सकते हैं बिकॉज दो जाने जाते हैं एंड वी कैन गेट दैट गोल्ड एंड सिल्वर सो फॉर दैट एंड अभी जो रिसेंट खेलो इंडिया था बिकॉज हमारे पास मैचेस नहीं होते कि हम कुछ ट्राई कर सकें बिकॉज सारे ट्रायल्स हैं सब काउंट होते हैं तो जो ये नॉर्मल सिर्फ इंडिया में मैचेस होते हैं दैट इज़ द गुड थिंग जहाँ हम टेस्ट कर सकते हैं चीज़ें कि हमने अगर कुछ चेंज किया है बिकॉज हमारी ज़्यादा इक्विपमेंट वाली गेम है तो उसके लिए था एंड वो काफ़ी अच्छा है बाकी सभी बहुत सपोर्टिव है एक दूसरे के लिए शेंका दी एंड अंजुम दी सब काफ़ी अच्छा बॉन्ड है वन लास्ट क्वेश्चन टू बोथ ऑफ यू स्टार्ट विद सिफ्थ लेडीज फर्स्ट लाइक आई सेड कि ये आपका जो पूरा ग्रुप है आई कैन कीप काउंटिंग द नेम्स जो अभी लिए थे उनके अलावा देस मनु देस मेहुली देस एलेवनिल देस रुद्रांश दिव्यांश ऐश्वरी अनीश ये कोई भी 25 के ऊपर नहीं है इट्स अ वेरी यंग ग्रुप तो इफ आई आस्क यू इज देर द प्रेशर ऑफ एक्सपेक्टेशंस बिकॉज आई मीन आर फर्स्ट इंडिविजुअल गोल्ड मेडलिस्ट वॉज अ शूटर एंड बिकॉज ऑल ऑफ यू हैव बीन डूइंग सो वेल Is there the pressure of expectations? Is there any baggage that you have, or
unfortunately we haven't had a good outing in the last two Olympics. Is there pressure of that also? Or because you're also young and you're all almost the same age group and you don't have you don't have to like think ke 25 saal se chal raha hai ya 30 saal se chal raha hai, something that the hockey players have been hearing. I think ki paida hone ke pehle se ye cheezein chal rahi hain ke itne saalon se hamare medals aa rahi hain, wo aap logon ke upar nahi hai. So do you have an advantage or the pressure? If I ask specifically about Paris, सब यंग है और सबको ये है कि हमें अच्छा परफॉर्म करना है. एंड इन एशियन गेम्स आई थिंक शूटिंग ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है और सबके पास स्पोर्ट है, फैमिली स्पोर्ट है. एंड आई थिंक जो पहले था कि बच्चे खेलते थे उनके पास इक्विपमेंट्स उतने नहीं थे जितने हमारे पास हैं, एंड वो हमें एडवांटेज है. एंड टॉकिंग अबाउट द प्रेशर, आई डोंट थिंक सो, क्योंकि सबको पता है कि हमें अपनी टेक्निक पर काम करना है एंड वी विल डू इट. एंड द प्रेशर इज़ लाइक कि द शोज़ कि वी आर ह्यूमंस, तो आता है, बट वी ऑल्सो नो हाउ टू कंट्रोल इट. तो आई थिंक दिस इज़ अ गुड थिंग. कोई अभी सोच तो नहीं रहा, बाकी ना ही सोचे. हार्दिक, द पेरिस ड्रीम, अगर मैं पूछूं एक सेंटेंस में तो क्या कहोगे आप? गोल्ड मेडल. एंड उस गोल्ड मेडल के लिए अगर मैं पूछूं कि ये टीम कितने परसेंट तैयार है तो आप क्या कहेंगे? आई थिंक 110%. आई जस्ट होप दैट दे आर कॉन्फिडेंट. आई एम कॉन्फिडेंट. आई होप द कंट्री कंटिन्यूज टू सपोर्ट देम एंड वी डू गेट द मेडल्स दैट वी आर होपिंग फॉर फ्रॉम द टू ऑफ देम. एनी वन वॉन्ट्स टू आस्क एनी क्वेश्चन? अटैकिंग डिफेंडर खेलते हो पर स्कोर शीट्स तो हमेशा नाम नहीं होता ज़्यादातर, तुसी अपने लिए टीम लिए खेलते हो, वो दो गोल्स बारे दसो जिहड़ा तुसी एक क्वार्टर फाइनल दे विच कीता सी, एक ब्रॉन्ज मेडल मैच दे विच, स्कोर शीट तुहाडा नाम सीगा उस बारे जरूर गल दसो. अरे भाजी मैं भी हैरान हो गया सी गोल मार के. बिकॉज भाजी जो तुम गोल देखोगे ना जरा नीलकंत प्लेयर से जो मैं हिट मारी से ना वो भी साइड से नहीं होया भी इन्ना कॉन्फिडेंस कि यह शॉट गोल नहीं होना. तो बट आई गैस कि ताकि जी ट्रेनिंग होंगी है जो तुम रोज़ करते हैं तो ताे कॉन्फिडेंस आ जाता है एंड दैन तुम उ चीज़ में तीन मैच के अपलाई हों करना हों तो बाद जो भी ते गोल गोल एग्जीक्यूट करने के चांस होंगे आ तो थानू अपना 100% उस देना पैंता है तो वो थानू पूरा कूल काम होकर थानू थोड़े सैकेंड सू जो डिसीजन लेना पैंता है तो आई गैस कि वो ट्रेनिंग सू ट्रेनिंग किया जाता है जो सू फायदा हो. सिर्फ तो भी सवाल करना पर एक लास्ट क्वेश्चन है मेरा हार्दिक न. एशियन गोल्ड की तुम गल की सिर्फ 4 गोल्ड अपने ओलंपिक 8 गोल्ड आ कॉमनवैल्थ सा अज तक एक भी गोल्ड नहीं आया. तुम बर्मिंघम सिल्वर जितया गया उस तो पहले साढ़े होर भी सिल्वर आए हैं. कॉमनवैल्थ गोल्ड के टारगेट बारे क्योंकि यह पैरिस गोल्ड आ पर मैं कॉमनवैल्थ बारे जरूर पूछूंगा. वो मन च आया कि कॉमनवैल्थ गोल्ड मिस आ भाजी जिदा कॉमनवैल्थ का फाइनल होया जरूर एक किसकार हैगा साढ़े पूरे टीम के उत्ते कि असी इन्ना कोल आके भी नहीं गोल्ड मैडल जित पाए तो वह भी हिस्टरी होगी तैयार छेती तैयार होगी होपफुली कि जी हम जी कॉमनवैल्थ हूँ आऊगी वो असी ऑस्ट्रेलिया बीट करके असं गोल्ड मैडल एक्साइट ही हो कॉमनवैल्थ का. सिर्फ तेरे बारे गल करनी है भी जो क्योंकि शूटिंग के बारे पुत्रा ने कहा भी मास स्पोर्ट्स नहीं क्वालिफिकेशन राउंड टीवी के उपर लाइव भी नहीं आते कई बार इक्विपमेंट तो भी थोड़े स्पोर्ट्स परसन को जज नहीं किया जाता पर जो तुम स्क्रीन पर आने तो वक्री निशान दे रहे हैड के उपर बैजस से पिन काफ़ी लगे होंगे ये कोई कोई वहम है या वैसे ही कोई ये रीज़न की है? सोहना लगता हो कि कलैक्शन का शौक होया क्योंकि बहुत सोहने सोहने पिनज है तो मैं वैसे उन्होंने कितने बैग से लगाए थे पहले तो मेरे दो तीन डिग गए थे फिर मैं क्या कैप से लगा लेने तो फिर उस तो बाद सोने लगन लग मैं भर ली कैप आवती. चलो बहुत अच्छा जी पेरिस से वहीं देखा गया थी जरूर. दोज आर द मेमोरीज यू नो सोविनियर्स यू नो आई गॉट माय हैट फ्रॉम द जर्नी ऑफ 2000 टू 2016 ओलंपिक्स यू अराउंड 300 ऑफ देम यू नो दैट्स समथिंग एल्स.
As a mental trainer, I will ask a question, you know, so it's a very sensitive question. And मुझे एक चीज बता, first of all the best and best of luck to both of you to get a gold medal. Thank you. Thank you. And I can see the potential inside you, both of you. Now, so the question is for me that, okay, you got in good technical training, you said you got a good equipment, you know, you can, I hope you understand everything because you got a place also, you know. So look at the Japan, you know, what happened with all supports and everything, you know, the Indian team failed basically in one line. मेरे को एक सिंपल क्वेश्चन का जवाब दे, मेंटल ट्रेनिंग का एस्पेक्ट इंडिया में है नहीं बेसिकली, इट्स नॉट देयर. एंड अभिनव की तरह डॉक्टर भट्टाचार्य हर किसी को अवेलेबल नहीं है, ठीक है ना. सो व्हाट, हाउ यू प्रिपेयर फॉर मेंटल ट्रेनिंग का पार्ट. रिमेंबर व्हाई आई एम सेइंग यू दिस, मेंटल ट्रेनिंग आई टोल्ड यू इट्स 3-4%, जिसमें 2-3% कोचेज ही मेंटल ट्रेनर बन जाते हैं, फिजियोथेरेपिस्ट कोचिंग, पेरेंट्स, ऑफिशियल, ये सब मेंटल ट्रेनर बन जाते हैं. तो मेंटल ट्रेनर के पास 1% रह जाता है और वो यू यू योरसेल्फ हैंडल, यू नो. सो हाउ यू वांट टू, यू नो, हाउ यू हैंडल दिस पार्ट, हाउ यू फील कि इस एरिया को कैसे कवर करेगी ओलंपिक में टू, एंड विच इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज यू नो ए विस्कर मेक्स अभिनव फ्रॉम 3rd position to 4th position इन रियो ओलंपिक्स, वन विस्कर, 0.1, अदरवाइज यू कुड हैव बीन गोल्ड सिल्वर एनी फ्रे. सो दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. एंड डू यू फील दैट यू नीड सपोर्ट इन दैट एरिया रियली, or do you feel that you need advice in that area? If yes, what kind of support you need? Maybe people here can help you, no? So pehle nahi tha, but now we have like mental trainers in a team, and most beautiful thing is ki now they travel with us, har tournament mein wo saath jaate hain, and hai ki especially India mein ki kuch nahi hota, just aapke behar mein. बट येस, स्पोर्ट्स को आपको डील करना पड़ता है बहुत चीज़ों से, एंड द थिंग्स यू कॉन्ट टॉक अबाउट ऑल्सो. सो फॉर दैट यू नीड अ पर्सन कि जिनसे आप बात कर सकते हो कि मुझे ये अच्छा नहीं लग रहा, या मैं इसको अपनी गेम में कैसे ना लेके आऊँ, समथिंग पर्सनल और समथिंग रिलेटेड टू स्पोर्ट्स, एनी थिंग. तो नाउ आई स्टार्टेड, बिकॉज मैं भी नहीं पहले इस पर करती थी विश्वास, बट नाउ आई स्टार्टेड एंड आई थिंक दैट्स द पॉइंट. नहीं करती थी. That's good. So I started and now I usually call her if she is not with me, ki math se ek raat pehle, and I simply say ki okay bolo aap. So she knows the few points ki theek hai, sab theek hai aur you can do it. And few I think ki ab shooting mein nayi cheez aayi hai, breathing also, that's from again from the mental trainer only. So I think uske karan kafi aage badh raha hai. Aur hamare camps mein hota hai, हमारे प्रॉपर सेशंस लगते हैं इसके लिए कि आप स्पोर्ट्स के साथ, वेपन्स के साथ, कि आप मैच में क्या फील कर रहे हो. एंड अब तो बहुत न्यू टेक्निक्स हैं, तो आई थिंक उसके कारण भी शूटिंग काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है. बट अभी भी क्या वो प्रेशर है जो हम 2008 में फेस करते थे, व्हाट विल बी द फर्स्ट शॉट? सर 2008 में तो मैंने शूटिंग सुनी भी नहीं थी. नहीं, प्रेशर है भी तुम्हें कि फर्स्ट शॉट रिलीज करना है? वो आई थिंक होगा, क्योंकि एट द एंड यू आर ह्यूमन, ठीक है, आपके अंदर से वो हार्ट बीट आपकी तेज़ होगी. आपका पहला शॉट, जब तक वो आप बिल्कुल 100% नहीं शुरू करते या 100% नहीं देते, आपको वो फील होगा. तो उसके लिए वी आर ट्राइंग, आई एम ट्राइंग पर्सनली. तो देखो, आई हैव गिवन यू अ क्लू, यू अंडरस्टैंड. ओके, ऑल द बेस्ट. थैंक यू सो मच हार्दिक. ऑन दैट पॉइंट आई वुड जस्ट लाइक टू नो हाउ मच हैव यू इंटरेक्टेड विद पैडी अपटन सो फार, क्योंकि ये पहली बार है कि ट्रैवलिंग एक ट्रेनर साथ में आपके जा रहा है. तो हैज ही बीन ऑफ हेल्प, हैव यू स्पोकन टू हिम, व्हाट्स द इंटरेक्शंस बीन लाइक विद हिम? आई थिंक कि थोड़े टाइम पहले ही रियली हेल्प मी अलॉट, बिकॉज आई वॉज रियली एग्जॉस्ट. बिकॉज हॉकी सीज़न ऐसा होता है कि ये साल साल भर चलता ही रहता है, देर इज़ नो ऑफ सीज़न इन हॉकी. और देन हमारे इंडिया में भी थोड़ा टैबू है कि माइंड सेट नहीं होता है, माइंड ऐसे नहीं होता, वो नहीं होता. बट स्टिल एवरी एथलीट को जो भी उनका साइकोलॉजी होता है या माइंड ट्रेनर होता है, उनके पास जाना चाहिए, उनके साथ बात करनी चाहिए. और मेरे को बहुत ज़्यादा उन्होंने हेल्प किया. और एक बात उनकी मेरे को जो बहुत अच्छी लगी थी, वो थी कि यू कैन फेल टू विन बट यू कैन नेवर फेल टू ट्राई. कि वो अभी भी मेरे आई थिंक जब तक मैं खेलूँगा यही मेरा मंत्रा होगा कि आई कैन नेवर फेल टू ट्राई. और टीम के साथ अभी वो है, और हमारी कोच की पहली यही शर्त थी कि अगर मैं टीम के साथ आ रहा हूँ तो आई नीड पैडी विद हिम. तो काफ़ी अच्छा उसका हमारे साथ चल रहा है.
I hope that physically there are no questions, obviously. There are no doubts on Indian sportspersons anymore. But I just hope that the mind is as clear and as tough when you go out there, because Olympics, hum sabko pata hai ke jitna physical hai, utna hi mental bhi hai. It's not just another competition, it's the competition. So just hope that these things help. And जुलाई अगस्त, जब तक अगस्त ख़त्म होगा तो आप लोग जब वापस आएंगे वहाँ से कम दो गोल्ड मेडल दिख रहे होंगे. हार्दिक के केस में तो अगर उनका मेडल आता है तो साथ में और 15 मेडल साथ में होंगे. और सो थैंक यू सो मच बोथ ऑफ अस, एंड वी ऑल विश यू ऑल द बेस्ट फॉर द पेरिस ओलंपिक्स, बिकॉज इट्स नॉट जस्ट योर ड्रीम, इट्स द एंटायर कंट्रीज ड्रीम. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. Thank you so very much. Thank you. I must request you both and Uttaraji to kindly stay back with us on the stage. First and foremost, ladies and gentlemen, how about we brim up a very enthusiastic cheer for this very interesting and productive session. Before I move to the final and a highly anticipated segment, I would like to call upon stage Mr. L. V. Navneet, CEO of the Hindu Group, and Mr. Ayon Sengupta, editor, Sports Star. Requesting the gentlemen to kindly join us on the stage. Well, thank you to the speakers for an insightful end of proceedings to the day. The two athletes on the stage here are also the winners of the prestigious Sports Star Aces Awards. Ladies and gentlemen, join me as we present the award for the Sports Star Aces Award for Sportsman of the Year, Team Sport, to the one and the only Hardik Singh. Well, Hardik recently recovered from an injury to be a vital part of a successful 2023 for India. And talking about the lady of the hour, let's present the award of the Sportswoman of the Year Individual Sports to the one and the only Sift Kaur Samra. While Sift's world record and Asian Games gold gave Indian shooting a massive boost, leading to Paris 2024. And why so much stress on talking about the mental...